हेलो दोस्तों, आज हमारे पास फिर से एक बुलेट आई है स्टैंडर्ड, तो जिसके अंदर इंजन का हेड के अंदर आवाज़ है। तो चलिए फिर से चेक करते हैं। तो आपने देख ही लिया होगा, आवाज़ की चाहिए दो प्रकार की आवाज़ होती है इसके अंदर। एक क्रैंक की आती है आवाज़, जो इसके अंदर क्रैंक वैंक खोल के रिपेयर करनी पड़ती है, और दूसरी आवाज़ आती है हेड के वॉल की। तो हेड की गाइडें जब ख़त्म हो जाती हैं, ये वॉल ख़त्म हो जाता है, तब आवाज़ आती है। तो चलिए खोल के इसको चेक कराते हैं आपको कि क्या निकलता है इसके अंदर। ओके, फटाफट। तो फाइनली बुलेट का हेड खुल चुका है ये। तो एक बार इसकी गाइडें चेक करते हैं। देखिए इसकी गाइडें क्या चेक करें, वॉल ही पूरे ख़त्म है, तो यहीं से पता चल रहा है। ये देखिए ना, बिल्कुल जाम हुए पड़े, और तेरे वॉल पूरे ही जाम है इसके। ये देख रहे कितनी इतने जाम नहीं होने चाहिए कभी भी। गाइडें काफ़ी ख़त्म है इसकी, और ये देखिए खुद ही देख लीजिए चाल कितनी है इसमें। तो इसके वॉल भी ख़त्म है, वॉल और गाइडें दोनों ख़त्म है। तो दोनों के दोनों इसके गाइडें भी डलेंगी और वॉल भी डलेंगे इसके। कंप्लीट ही हेड करवा के लेके आते हैं, फिर साउंड सुनाएंगे आपको एकदम कंप्लीट। तो फाइनली हम इसकी हेड करा के ले आए हैं खरादी से। तो इसमें दिखाते हैं क्या फ़र्क है। ये देखिए इसकी गाइडें देखना, एकदम ओके रिपोर्ट है। और इसके वॉल देखो, है ना मज़ेदार। और यहाँ कोई खुदरपन भी नहीं है जो होता है ना हमेशा। और आपको पुराने वाल दिखा दें, ये देखिए गौर से देखिएगा, यहाँ से देखिए ये वॉल यहाँ से कटे हुए थे। ये देखिए कंप्लीट गाइडें नहीं डाली, और ये बिल्कुल भी इसके अंदर ये हल्का सा उठ के प्लेन भी नहीं है। अगर होती ना, पर अब कोई दिक्कत नहीं है। पहले तो बहुत दिक्कत थी, पर अब कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर। देखना ओके हो चुका है। तो चलिए कंप्लीट हेड करके लगाते हैं इसको। कंप्लीट होने के बाद आवाज़ चेक करेंगे। ओके, तो ये देखिए अभी भी हमने ये हेड खोला है और सफाई भी कर दी है। पर ये देखिए इसके सुराखों में, ये स्टड वाली जगह पे देख लीजिए, यहाँ देख लीजिए, ये देखिए यहाँ देख लीजिए, हर जगह बॉन्ड ही बॉन्ड भरी पड़ी है। गैस किट पे ये बॉन्ड लगाने का क्या सिस्टम है, मेरे को तो आज तक समझ नहीं आया। देखो ऑयल वाली जगह पे भी बॉन्ड भरी पड़ी है, ठीक है। ये बॉन्ड की वजह से ना ऑयल का प्रेशर भी रुक जाता है। गाड़ी के अंदर जब ऑयल जाएगा नहीं तो आवाज़ें आनी शुरू हो जाएंगी नई तरीके से। वॉल पे अगर ऑयल नहीं जाएगा तो वॉल कट जाएंगे। आपको सोचिए ना, यहाँ पे भी ऑयल जाता है ना, जब हम गाड़ी को रेस देते हैं तो यहाँ पे भी ऑयल जाता है। ऑयल ना जाने की वजह से वॉल इसके कट जाते हैं। तो चलिए गाइस इसका हेड फिट कर लेते हैं सफाई करके। मैंने कहा सफाई थोड़ी कर ली जाए, क्योंकि सफाई में ज़्यादा बढ़िया रहता काम। सफाई अगर जितनी सफाई से हम गाड़ी फिट करेंगे उतना ही मज़ा आएगा। अभी ये फिट करके हम इसकी जितनी भी बॉन्ड शॉन्ड लगी हुई है ना, ये सारी साफ़ करेंगे। इसके अंदर बॉन्ड साफ़ नहीं करेंगे तो ऑयल के प्रेशर में दिक्कत आएगी, क्योंकि आपका ये देखिए जहाँ से ऑयल चढ़ता है ना, ये भी बॉन्ड भरी पड़ी है। तो कृपया करके आप भी कभी अगर बुलेट का अगर इंजन खोलते कुछ भी खोलते तो बॉन्ड लगने की ज़रूरत ही नहीं। गिनी चुनी जगह पे बॉन्ड लगता है। आप हर जगह बॉन्ड लगा दो। गैस किट पे क्या मतलब बनता बॉन्ड लगाने का, बताओ। मेरे हिसाब से तो बॉन्ड लगानी नहीं चाहिए। जब आप गैस किट नहीं डाल रहे हो, आपकी ये फेस सही है, तो क्यों बॉन्ड लगा रहे हैं। लगाएंगे इसकी वॉल सील। ये सारा सामान हमारा खरादी सही हो गया है अभी। ये देखिए इसकी शिमें, ये इसकी बोगली है बढ़िया। वाल सिले लगी, वाल सिले। तो चलिए वॉल लगाते हैं इसके। मेरे को ऐसा लगता है साउंड बड़ा बढ़िया निकलने वाला है इसके अंदर से। एक वॉल तो बैठ गया, अब दूसरा बैठाते हैं। तो ये देखिए कंप्लीट ही वॉल बैठ गया दोनों की दोनों। तो चलिए अब इसकी निकालते हैं बॉन्ड, क्योंकि बॉन्ड निकालनी बहुत ज़रूरी है एकदम से। फिर अब मैं भी गाड़ी स्टार्ट करूँगा ना, तो सारी बॉन्ड ये अटक जाएगी प्रेशर में। फिर तो प्रेशर थोड़ा ना आएगा इसमें से, कुछ और ही आएगा, चीज़ मार जाएगी गाड़ी। बाकी से हमें इतना फ़र्क नहीं पड़ता। मेन ये सुराख वाली जगह पे बॉन्ड नहीं होनी चाहिए। ये देख रहे हैं, ये ऑयल वाली जगह है जहाँ से ऑयल चढ़ता है, तो यहाँ बॉन्ड नहीं होनी। अगर यहाँ पे बॉन्ड होगी तो ऑयल का प्रेशर नहीं जाएगा ऊपर, और गाड़ी आपकी आवाज़ करनी शुरू हो जाएगी, कटने शुरू हो जाएंगे रोकर वगैरह सब। तो चलिए गाइस, ये तो हुआ हमारा कंप्लीट हेड। तो चलिए इसको लगाते हैं। ओके,
रहा है, तो यहीं पे ही ऑयल का प्रेशर पड़ना चाहिए और अब गाड़ी पैक करेंगे पूरी। तो भाई ये हमारी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि गाड़ी भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है, इसलिए हमारी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। एक बार स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाते हैं। हाफ किक में गाड़ी स्टार्ट और साउंड बिल्कुल बंद। साउंड सुनिए। कैसी लगी आवाज़ आपको? आपने कमेंट करके हमें ज़रूर बताना है कि आवाज़ कैसी लगी, साइलेंट हुई कि नहीं हुई। नहीं बताएंगे फिर देखना, ज़रूर बताना और लाइक भी करना। ओके बाय।